मनीष गुप्ता जी की ये कविता मैंने इसलिए चुनी है आज कि एक तो बहुत ही खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद है, और मेरी जो लाइफ की फिलॉसफी है ये कुछ उस टाइप की है। लाइफ इज़ अबाउट एन्जॉयिंग एवरी मोमेंट, एवरी ब्यूटिफुल थिंग जो इस धरती पर है। और वैसे भी मैं सोचती हूँ कि हम जो भी डिसीशन लेते हैं हर चीज़ में हमारे चांसेस 50-50% होते हैं, टू सक्सीड और टू फेल, टू बी हैप्पी और टू बी अनहैप्पी। जैसे कि शादी है, आप किसी से प्यार करते हैं, आपने शादी कर ली, व्हाट आर योर चांसेस? आप सब कुछ सोच के भी शादी करो तो भी इट कैन गो रॉन्ग, और आप बिना सोचे किसी के प्यार में यू फॉल इन लव विद समबडी एंड गेट मैरिड टू द रॉन्ग पर्सन, पर शायद वो चल जाए वो शादी एंड एवरीथिंग कैन बी ब्यूटिफुल। अपने से नाखुश होना सीखो, यह है कविता का शीर्षक। बहना कुड़ना घुसना उड़ना, रस भेदों से जुड़ना सीखो। अन्य मनस्कता, आधी अधूरी स्वतंत्रता, तीक्ष्ण व्यस्तता के प्रचंड पानी में नाचते अनायास ही मुड़ना सीखो। अंबितियों के सघन बोझ, भरे घर का अकेलापन, भरे गले का अकेलापन, जरूरी नहीं कि बार बार लोग साथ हो जाएं। वैसे कोई ना हो तो चलना आसान है। बिना बात के उलझना सीखो, विकराल झंझावातों से निबटना चाहे ना आए, बेगुन शामों से निबटना सीखो। भगवान, श्रद्धा हो तो ठीक, डर हो तो छोड़ कर देखो। दो चार पुराने विश्वास तोड़ कर देखो, क्या पता पता चले कि बेड़ियां तुम्ही ने खुद को पहनाई है। बेड़ियां न हो तो शहनाई है, शहनाई न हो तो पूरा खुला का खुला आसमान है। आसमान न हो तो संदूक में बंद हो जाओ, उसका ताला तोड़ो तो झील के किनारे घूम लेना, दरख्तों को छूना, मछलियों को चूम लेना, शाम को गुड़ मुड़ गठरी बन जाना, कोई उठा ले गया तो ठीक, वरना पड़े रहना या किसी नदी में लुढ़क जाना, तैरना मत, बहते जाना। हाँ, यही तो है तमाम जटिलताओं का कारण, तैरना, तैरना नहीं, बहना सीखो।